क्या हुआ बाबू, ऐसे क्यों बैठा? खिलौने है नहीं तेरे पास? खिलौने खिलौने चाहिए? कहाँ है? अरे भाई दुकान लग रही है वहाँ तो। चलो दुआ कर लाऊंगे, रुको। बता कौन से वाला चाहिए? हाँ तो बहुत सारे खिलौने भाई हैं, बहुत सारे हैं। ये वाला, ये चला के देख, पहले चले क्या? इधर आ, इधर इधर चला के देख आराम से, उठा के लाओ। इधर लेके आओ, बस यहीं पे चला के देखो। मुझे दिखाओ एक बार। चला लो कैसे? भाई चलो उठा के लाओ, चलाते हुए लाओ। सही है। और भी चाहिए? के नाम क्या है इसका? जेसीबी क्या है? जेसीबी क्या नाम है? हाँ लेके आओ इसको भी, यहाँ रखो। इसको मुझे चला के दिखाओ मुझे एक बार, कैसे चलती है ये। अरे भाई वो अब चला के लाओ। अरे भाई अरे भाई अरे भाई, बहुत तेज बहुत तेज बहुत तेज बहुत तेज। हाँ तो बाबू ले तो लीधर नहीं है, और भी कुछ चार्ज है? Amazing। और क्या लेगा बता? अरे भाई यहाँ तो है। ले चला, चला के दिखाओ उसे। वापस लेकर आओ चल। अरे भाई कैसा चला? अच्छा लगा? और ये जेसीबी कैसी लगी? हाँ तक के तो चले, इसे भी चला के दिखाओ। अरे भाई ये तो बहुत तेज चलती है। अरे भाई कहाँ जा रहे हो? चलो ये छोड़ दो, और देख ले। और हाँ एक्सीडेंट कर दिया तूने, पलटा दे भाई तुमने तो ट्रक। ले भाई ये तो अच्छा। भाई सुनो एम्बुलेंस बुलाओ, एम्बुलेंस लेकर आओ भाई, एम्बुलेंस। चलो भाई दूसरे बच्चा, एम्बुलेंस लेकर आओ, यहाँ एक एक्सीडेंट हो गया। अरे बस भाई नहीं हुआ। अरे भाई डॉक्टर आके निकल गया, है भाई। जैसी चाह आ गई आली, अब इसे ट्रक को सीधा करो भाई। चलो भाई इसे सीधा करो।
चलो भाई अब काम खत्म हो गया। जेसी का खड़ी करियो जेसी को। जैसे काम खत्म हो गया। बोल सकते हैं तो उठा के ले जाना एम्बुलेंस में डॉक्टर के पास। डॉक्टर के पास लेकर जा। हाँ भाई तू भाई अपना ट्रक लेकर जायू। ये ठीक हो गया। अच्छा ठीक करवा दिया मिस्त्री का, छोड़ दीजिए। हाँ